गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा बर्थडे गिफ्ट जो कि मुझे मेरे हस्बैंड ने दिया है। ये है Vivo Z1 Pro मोबाइल जो कि न्यूली लॉन्च हुआ है, इसलिए मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ इसे शेयर करूँ। एक छोटा सा रिव्यू भी हो जाएगा। मेरा बर्थडे था 23 जुलाई को, ये मुझे मिला 22 जुलाई को। उसी वक्त मुझे पता चला ये मेरा गिफ्ट है, इसलिए मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो इसका प्राइस है 15,999, बट मेरे हस्बैंड को ये 10% डिस्काउंट पे मिला है। उन्होंने मुझे बता दिया क्योंकि मुझे रिव्यू देना था। इसकी बॉक्स पैकेजिंग की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी पैकिंग है इसकी। सबसे पहले मुझे मिला है यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है और साथ ही साथ वारंटी कार्ड। उसके साथ मिला है ये मोबाइल केस, ट्रांसपेरेंट है, ये काफ़ी अच्छा है, फोल्ड आराम से हो जा रहा है। और ये रहा मेरा मोबाइल, माय गिफ्ट। सबसे पहले तो इसकी लुक की बात करूँ तो ये मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। ये ब्लैक कलर में है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। इसकी बैटरी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, मैं आपको बताती हूँ। इसे मैंने पूरे दिन यूज़ किया है, आज का तीसरा दिन है मैं इसे यूज़ कर चुकी हूँ। पूरा दिन मैं इसमें रिकॉर्डिंग करती हूँ, वीडियोस देखती हूँ। इसकी बैटरी जो है उतरने का नाम नहीं लेती। लास्ट 40% तो रहता ही है इसमें, पूरा दिन यूज़ करने के बाद भी। और इसका कैमरा भी बहुत ही अच्छा है, मैं आप लोगों के साथ एक क्लिक भी शेयर करूँगी इसकी। ओके, तो साथ ही साथ मुझे ये मिला है कुछ स्टिकर्स है। ये है की है, ये जो हम सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड जहाँ डालते हैं वहाँ। ओके, साथ ही साथ मुझे मिला है हेडफोन एंड चार्जर, ये चार्जिंग। और ये है हेडफोन जिससे मैंने अब तक यूज़ नहीं किया है, ये ऐसे ही रखा हुआ है बॉक्स में। ये है चार्जर। तो मैंने आप लोगों को चार्जिंग के बारे में तो बता दिया, अब मैं इसकी आपकी कैमरे के बारे में बात करती हूँ। सबसे पहले तो एक फ़ोटो देख लीजिए आप जो मैंने लिया है इससे। ये देखिए, ये मैंने अपनी विंडो से ही क्लिक किया है। इसकी पिक देखिए कितनी क्लियर है, ये मुझे बहुत ही पसंद आई। देखा आपने कितना अच्छा फ़ोटो आया है, एकदम क्लीन क्लियर, क्या बोलूँ मैं। मैं भी नेक्स्ट वीडियो जो भी लूँगी यही मोबाइल से लेने वाली हूँ, जाहिर सी बात है। तो अगर आप लोग लेना चाहते हो ये तो बिल्कुल लीजिए, बस थोड़ा सा हैवी है, बस हल्का सा हैवी लगा मुझे। बाकी इसका कैमरा, बैटरी, ये दो चीज़ मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि शूटिंग के लिए, ऑब्वियसली रिकॉर्डिंग के लिए बहुत मायने रखती है। तो गाइज़, आप लोगों को मेरा वीडियो कैसे लगा ज़रूर बताना, एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।